ये बंदर नाशपाती के पेड़ पर रहता था और मजे से नाशपाती खाता था। एक मेंढक उसका दोस्त बन जाता है। बंदर मेंढक को रोज नाशपाती खिलाता था। एक दिन मेंढक की पत्नी बंदर का हृदय खाने की जिद करने लगती है। मेंढक बंदर के पास आता है और उसे खाना खिलाने के बहाने घर ले जाता है और रास्ते में बताता है कि उसकी पत्नी तुम्हारा हृदय खाना चाहती है। बंदर घबरा जाता है। चालाक बंदर कहता है कि मैं अपना हृदय तो पेड़ पर ही छोड़ आया हूँ, चलो वापस चलते हैं। मेंढक बंदर को वापस ले आता है। बंदर तुरंत पेड़ पर चढ़ जाता है और उसकी जान बच जाती है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।